मैं आज आपको माइक्रोवेव में मेथी सुखाने का तरीका बता रही हूँ। सर्दियों में बहुत मात्रा में मेथी आती है। अब ये सर्दियाँ जाने का टाइम हो गया, तो अब थोड़ी देर और हो जाएगी तो ये पकना शुरू हो जाती है और इसमें फ्लेवर कम हो जाता है। अभी अभी हरे पत्ते मिल रहे हैं, नहीं तो फिर पीले पत्ते मिलने शुरू हो जाएंगे। हम सबसे पहले हम ना ये ऐसे छोटा छोटा मेथी की डंडियों को तोड़ लेते हैं और मोटी डंडियाँ निकाल दी जाती हैं। उसके बाद धो के साफ़ करके, जैसे अब मैं कपड़े से इसको सुखा रही हूँ। मैंने अच्छी तरह इसको धो लिया है। इसका थोड़ा पानी मॉइस्चर निकल जाना चाहिए। हम एक माइक्रोवेव सेफ प्लेट में इसको ऐसे बिछा देंगे। इसमें कोई पीला पत्ता या मोटी डंडी नहीं होनी चाहिए। जैसे ये है, ये मैं निकाल दूंगी। ये पीले पत्ते भी निकाल दूंगी। ये हम अगर सुखा के रखेंगे तो पूरा साल हमारे ये चलेगी। कसूरी मेथी बोला जाता है इसको, जो वो मार्केट में काफ़ी महंगी मिलती है। ये मैंने मेथी एक प्लेट में फैला दी है। आप माइक्रोवेव से ट्रे भी ले सकते हैं। अब मैं इसको 3 मिनट के लिए हाई पावर पे रख रही। 3 मिनट हो गया, इसको रखे हाई पे। अब मैं चेक कर लेते हैं इसको। ये देखिए, अभी इसमें तो अब हम इसको पलट कर दोबारा 3 मिनट के लिए रखेंगे हाई पावर पे। दोबारा मैंने इसको करा। अब ये देखिए, काफ़ी हद तक ये सूख गई है। अभी इसको 3 मिनट और रखेंगे, तब ये बिल्कुल सूख जाएगी। अब हम 3 मिनट के लिए और रखेंगे। 9 मिनट हो गए हैं। अब मैं इसको चेक करती हूँ। ये देखिए, अब इसमें थोड़ी क्रंचीनेस आ गई है, लेकिन अभी भी मुझे लगता है 1 मिनट इसको और लगेगा। हम 1 मिनट के लिए इसको कर लेते हैं। अब मैं आपको बताती हूँ कि आप ऐसे मेथी धोकर और ऐसी डलिया में सुखा सकते हैं, और ऐसे प्लास्टिक के टोकरी में भी सुखा सकते हैं, और ऐसी ट्रे वगैरह में ढक कर इसको सुखा सकते हैं, ताकि मक्खी मिट्टी ना आए। इसके अलावा ये पूरा साल आपके लिए चलेगी। पंजाबी डिशेस, चिकन, मटन और उसमें चने और ये राजमा वगैरह और परांठे में ये यूज़ कर सकते हैं। बाज़ार से काफ़ी महंगी मिलती है ये, इसलिए आप घर में ही इसको बनाएं। मैं अभी आपको ये तैयार हो जाएगी तो ये मैं आपको बताती हूँ। मेरा ये हो गया। अब टोटल मैंने इसको 10 मिनट रखा है, हाई पावर पे रख के इसको ड्राई कर। अब इसकी पहचान ये है कि जब हम इसको हाथ से ऐसे करेंगे तो ये टूटनी चाहिए। अगर इसमें डंडी भी आ जाती है तो कोई घबराने की ज़रूरत नहीं है। इससे इसमें काफ़ी फ्लेवर होता है डंडियों में। आप इसको छान भी सकते हैं। ये अब हमारी मेथी तैयार है। ये देखिए, आप इसको ठंडी करके एक एयर टाइट कंटेनर में भर कर रख सकते हैं। ये आपकी पूरा साल चल जाएगी। प्लीज़ आप बनाइए
और मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। धन्यवाद।